नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप लोग देख रहे हैं बर्ड सब और आज हम लोग बात करने वाले हैं अलेक्जेंड्रिन यानी कि राव तोता वर्सेस रिंग नेक में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है, कौन सा बेटर है, क्या पहचान है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी वाले बटन को दबा दीजिए ताकि मैं जितना भी आपके काम का वीडियोज अपलोड करता रहता हूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक जस्ट पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे पहचान की कि क्या पहचान है दोनों तोता में। पहचान ये है, जो रिंगनेक तोता होता है वो पूरा ही डार्क ग्रीन होता है और जो अलेक्जेंड्रिन तोता होता है वो लाइट ग्रीन होता है। फर्स्ट पहचान बता रहा हूँ। सेकंड पहचान है, जो रिंगनेक तोता है उसका जो बॉडी उसका जो विंग्स है उस पर कोई निशान नहीं होता, शरीर में कोई भी निशान नहीं होता। मेल पैरट का ओनली गले में रिंग्स होता है एडल्ट होने के बाद में, वो तो अलेक्जेंड्रिन में भी होता है। उसके अलावा कोई निशान नहीं होता है रिंगनेक के ऊपर। लेकिन अलेक्जेंड्रिन के विंग्स के ऊपर मतलब पंख के ऊपर में लाल लाल धारी बने होते हैं, लाल लाल निशान होते हैं। मेल के ऊपर भी और फीमेल के ऊपर में भी निशान रहता है, रिंगनेक पे नहीं रहता। तीसरा पहचान है, रिंगनेक जो साइज होता है रिंगनेक पैरट का, वो अलेक्जेंड्रिन पैरट जो होता है वो रिंग नेक से डबल साइज का होता है। रिंग नेक पैरट से अलेक्जेंड्रिन पैरट यानी कि पहाड़ी तोता डबल साइज का होता है, काफ़ी हेल्दी होता है। तो ये पहचान है, इससे आप पहचान कर सकते हैं। इसका स्वभाव का अगर बात किया जाए, बिहेवियर का बात किया जाए तो रिंग नेक जो होता है वो काफ़ी अग्रेसिव होता है, बहुत गुस्सैल होता है। और अलेक्जेंड्रिन जो है वो काफ़ी ज़्यादा शांत स्वभाव का होता है। अगर आप रिंग नेक को पकड़ेंगे तो वो आप अगर आप बचपन से आपने उसे बच्चे से नहीं रखा है बेबी पैरट से, तो जैसे पकड़ेंगे वो काट लेगा। अगर आप उसको खाना देने जाएंगे तो वो दूर भागेगा। बट अलेक्जेंड्रिन पैरट को अगर आप खाना देने जाएंगे तो वो दूर नहीं भागता, आप तक आता है खाना लेने के लिए। अगर आप उसको पकड़ने जाएंगे तो अगर आप नए भी हैं तो वो उतना ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होता। हालांकि पकड़ेंगे तो ज़रूर काटने की कोशिश करेगा वो, अगर आपको नहीं पहचानता है तो, लेकिन उतना ज़्यादा अग्रेसिव खतरनाक तरीके से आपको नहीं काटेगा क्योंकि वो कम डरता है, उतना डरता नहीं है। जबकि रिंगनेक बहुत ही ज़्यादा डरता है, बहुत ही ज़्यादा। इससे फ़ायदा क्या होता है, हम कि रिंगनेक पैरट से हम ज़्यादा जल्दी अलेक्जेंड्रिन को सिखा सकते हैं, कुछ भी सिखा सकते हैं उसको, क्योंकि उसे हम पकड़ेंगे तो वो हाथ में आ जाएगा और बहुत जल्दी वो फ्रेंडली हो जाएगा। आपसे डरता है तो भी वो फ्रेंडली हो जाएगा, भले वो बड़ा भी हो चुका है। बट रिंग नेक अगर आप बेबी पैरट से आप अपने पास रखे हैं तभी वो आपसे फ्रेंडली रहेगा। बहुत ऐसा रिंग नेक होता है, कमेंट्स करते रहते हैं लोग कि मैंने बचपन से रखा था, उसको खिलाया और अपने हाथों से खिलाया, पर बड़ा होते ही वो मुझे काटने लगा। तो रिंग नेक में एक ये भी है, कमी कह लो या खराबी कह लो, लेकिन अलेक्जेंड्रिन में ये चीज़ नहीं है। अगर बचपन से आपने उसे रखा है तो आपके कंधे पे बैठेगा, वो आपको कभी नहीं काटेगा क्योंकि वो बहुत ही शांत स्वभाव का होता है, बहुत ज़्यादा समझदार होता है। रिंगनेक के अलावा बहुत जल्दी वो सीख पाता है अलेक्जेंड्रिन। बोलने के लिए सिखाएंगे वो जल्दी सीख पाएगा। और एक बात और कि अलेक्जेंड्रिन पैरट ज़्यादा वर्ड सीख पाते हैं रिंगनेक से। रिंगनेक पैरट एक दो वर्ड सीख पाता है जिसको पूरी लाइफ वो बोलता रहता है, लेकिन अलेक्जेंड्रिन पैरट 20+ वर्ड सीख सकता है बोलने के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा। एक चीज़ और है, रिंगनेक पैरट जो है वो लगभग 1 साल तक ही सीख पाता है। वो भी तब सीखेगा जब आपसे वो बचपन से ही फ्रेंडली है, तभी वो आप ही से सीखेगा, नए लोगों से नहीं सीख सकता है। आपसे फ्रेंडली है, आप उससे बोलते रहेंगे तो वो 1 साल तक सीखेगा, नहीं तो बचपन में जो सिखाए हैं वही सीखेगा और सीखना मुश्किल रहता है। बट अलेक्जेंड्रिन पैरट जो होता है वो 2 साल+ होने के बाद भी आप उसको सिखा सकते हैं, अगर आप एक अच्छे ट्रेनर हैं तो क्या होता है कि हमें अलेक्जेंड्रिन पैरट, मेरे हिसाब से अलेक्जेंड्रिन पैरट ज़्यादा, हम अगर नए हैं, हमने कभी पैरट नहीं रखा है तो हमें अलेक्जेंड्रिन पैरट रखना चाहिए। अगर आप नए हैं, पैरट रखने के लिए पहली बार पैरट लेकर के आ रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपका पैरट आपके घर में आकर के डेफिनेटली 100% बोले, आपके कंधे पर बैठे, आपके हाथ पे बैठे, आपसे बात करे, उड़ के आपके हाथ पे आए, तो वो सिखाने के लिए आपके लिए आसान है। आप अलेक्जेंड्रिन पैरट ही लीजिए अगर पहली बार ले रहे हैं तो। आपने अगर कई बार रखा, हाँ, अगर बेबी पैरट आपको रिंगनेक भी मिल जाता है तो बेटर है, कोई दिक्कत नहीं है, वो बहुत अच्छा सीख जाता है। बचपन से रखना है बड़ा होकर थोड़ा बहुत वो काटेगा तो आपको वो थोड़ा बहुत काटेगा, अगर बचपन से आपके पास है तो उसको आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। लेकिन अगर वर्सेस की बात किया जाए, रिंग नेक वर्सेस अलेक्जेंड्रिन, तो मैं कहूँगा अलेक्जेंड्रिन बेटर होता है रिंग नेक से, बहुत ही ज़्यादा बेटर होता है रिंग नेक से हर चीज़ में। तो यही था आज के वीडियो में, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए
और चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।